अगर मिलिट्री फाइटर जेट की बात करें तो F-22 रैप्टर दुनिया का सबसे खतरनाक स्टेल्थ फाइटर जेट है। लॉकहीड मार्टिन द्वारा बनाया गया ये विमान 2414 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ता है। इसमें सुपर क्रूज टेक्नोलॉजी है जो इसे बिना आफ्टर बर्नर के भी हाई स्पीड पर उड़ने देती है। इसका टारगेटिंग सिस्टम इतना एडवांस है कि दुश्मन को प्रतिक्रिया देने का मौका तक नहीं मिलता। F-22 का डिजाइन और स्टेल्थ कोटिंग इसे रडार से लगभग गायब कर देती है। ये किसी भी देश को एक्सपोर्ट नहीं किया गया, सिर्फ अमेरिका के पास है। दुश्मन को इसके आने का पता तब चलता है जब बहुत देर हो चुकी होती है। लाइक ठोको, सब्सक्राइब दबाओ और अगली वीडियो की सीट बुक कर लो।